नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल भोपाल के कोई लेटेस्ट वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं अमन शर्मा। दोस्तों आज हम करने वाले हैं अनबॉक्स ये वैक्यूम क्लीनर को, जो कि गाड़ी में यूज़ होता है गाड़ी को साफ सफाई करने के लिए, और इसको आप और भी बेनिफिट तरीकों से यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले करते हैं इसको अनबॉक्स, फिर देखेंगे इसको कैसे करते हैं इंस्टॉल, और उसके बाद करेंगे इसका क्विक रिव्यू। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप ये देख सकते हैं, ये हाई पावर वैक्यूम क्लीनर है जो कि पोर्टेबल है और आप इसको कहीं पे भी रख सकते हैं। और ये 12 वोल्ट की डीसी मोटर है इसके अंदर जो लगी है, और इसको आप बैटरी से कनेक्ट कर सकते हैं अपनी कार से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका पूरा का पूरा मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसका बॉक्स, ये इसका फ्रंट है, यहाँ पे ऐसा वैक्यूम क्लीनर रहेगा, और ये इसका इलेक्ट्रिक पोर्ट है जहाँ से आप अपनी बैटरी में इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए इसको फटाक से हम कर लेते हैं ओपन। तो इसको खोलने पे कुछ इस प्रकार का नज़र आता है हमको। तो एयर बबल्स की जो पन्नी है, तो मतलब फुल प्रोटेक्शन हमको इसमें मिली है। तो इसके पहले सबसे पहले इसके हम इक्विपमेंट्स निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे तो जैसा कि मैंने इसे बाहर निकाल लिया, और यहाँ पे हम डब्बे को रख देते हैं साइड में, और सबसे पहले इसकी चीज़ें देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं इसमें। तो इसमें यहाँ पे इक्विपमेंट्स दिए हैं जो कि हमें कनेक्ट करना है, और ये पूरी की पूरी मेन मशीन है, और इसमें 12 वोल्ट की मोटर दी है, डीसी मोटर दी है, और यहाँ पे इसको आप कर सकते हो इसको बैटरी से कनेक्ट। तो यहाँ पे इसके अंदर मोटर लगी है जो कि हाई पावर स्पीड वाली मोटर है। तो इसके पहले हम सबसे पहले इक्विपमेंट्स देख लेते हैं। तो यहाँ पे भाई कुछ 5 चीज़ें दी हैं। सबसे पहले तो ये मशीन दी है जो कि मेन काम करती है पर्पस का। ये इसका एयर फिल्टर है जो कि जो कचरा रहता है इसी में आके भराता है, और इसको आपको डेली साफ़ करना रहेगा। जो इसमें तीसरी चीज़ दी है वो ऐसा माउथ करके दिया है जिसमें पूरी की पूरी एयर का आपका जो कंप्रेसर बनेगा। इसमें यहाँ पे दिया है अगर आपको अपने एसी का कंपार्टमेंट साफ़ करना है, जहाँ से एसी वगैरह चालू होती है, फ़ैन चालू होता है, तो इसके लिए कंपार्टमेंट दिया है, उसके अंदर आप जाके इसको साफ़ कर सकते हैं। यहाँ पे दिया है इसका पूरा बॉक्स जो कि आपको इसके अंदर ये दोनों के दोनों इक्विपमेंट्स फिक्स करना है, और यहाँ पे इस प्रकार से हो जाएगा ये कनेक्ट। तो इसको पूरा मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। तो सबसे पहले ये मशीन है, ये मशीन को हमें इस प्रकार से रखना है, और ये जो इसका ये ब्लू कलर का ये माउंट दिया है, इसके ऊपर सबसे पहले हमको ये लगाना है। ये इस प्रकार का जो माउथ है इस प्रकार से इसमें फिक्स करना है। उसके बाद ये जो फिल्टर है इसको इस प्रकार से रखना है। तो ये इस प्रकार से रखा गया है, तो ये इस प्रकार का कुछ ऐसे में का बनेगा, और उसके बाद हमको इसमें नीचे यहाँ पे फिक्स कर देना है। तो इस पर जैसे कि मैंने कर दिया इसको इतना फिक्स, और उसके बाद हमको ये बटन को दबाना है, और इस प्रकार से इसको फिट करके यहाँ पे इस बटन को हमें छोड़ देना है। तो इस प्रकार से ही हो गया पूरा का पूरा वैक्यूम क्लीनर फिट। और अगर आपको अब इसके लिए एसी का कंपार्टमेंट इसको साफ़ करना है, तो इसको इस प्रकार से यहाँ से आप लगा सकते हैं, और ये पूरा का पूरा आप एसी के अंदर इसको इस प्रकार से साफ़ कर सकते हैं। एसी के कंपार्टमेंट के अंदर इसको आप फिक्स कर देंगे तो पूरा का पूरा ये हो जाएगी साफ़। तो आपको 12 वोल्ट के चार्जिंग पोर्ट में कनेक्ट करना है। तो इसको मैं खोल लेता हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना डर्टी हो रहा है, तो हम इसको करेंगे अब साफ़। तो यहाँ पे ये वैक्यूम क्लीनर है, तो इसकी जो बटन है इसको पावर ऑन करना है हमको, और यहाँ पे जैसे मशीन चालू हो जाती है तो हम करते हैं इसको पूरा तरीके से साफ़।